बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मेरा नाम है डॉक्टर जहांगीर यासर और आज हम जिस मर्ज़ के ऊपर बात करने लगे हैं वो है खुश्क खांसी। खुश्क खांसी की वजूहात के ऊपर बात करेंगे और आपको कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बताएंगे जिससे जो खुश्क खांसी का मसला है या जिन लोगों को हफ्तों या महीनों तक ये मसला खुश्क खांसी का रहता है तो इससे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे इस चैनल डॉक्टर जहांगीर यासर को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि जो मेरी नई आने वाली वीडियोज़ है उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो बहुत सारे लोगों को जो नज़ला ज़ुकाम और बुखार होता है और साथ में खांसी भी हो जाती है और खुश्क खांसी का उनको मसला होता है। तो खुश्क खांसी जो उनको है ये हफ्तों और महीनों नहीं जाती उनके अंदर, और जो खांसी है ये बार बार आती है और ठंडी हवा लगने की वजह से, बोलने की वजह से या लेटते हुए किसी किस्म की भी जो खुश्क खांसी है उनको आना शुरू हो जाती है और उससे बहुत ज़्यादा उनको तकलीफ़ होती है। इससे उनका जो गला है ये भी दर्द होता है और रात को ये खांसी सोने नहीं देती और ठंडी हवा में बाहर निकलने से भी ये शुरू हो जाती है और बोलने से भी ये खांसी शुरू हो जाती है। तो मैं आपको इसका बहुत ही अच्छा कम्बिनेशन अभी बताऊंगा। तो इससे पहले कुछ वजूहात मैं आपको बताता हूं कि जो बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन गले में होने की वजह से ये खांसी हो सकती है। इसके अलावा जो लोग खट्टी और ठंडी चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं या खटास वाली चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो ऐसे लोगों के अंदर भी जो खुश्क खांसी है ये होने का मसला हो जाता है और ठंडी हवा लगने की वजह से। और इसके अलावा जो गले के जो गदूद होते हैं या टॉन्सिल्स होते हैं उनके फूलने की वजह से या सूजने की वजह से भी ये मसला हो सकता है। इसके अलावा जो गलसूओं का जिन लोगों को मसला होता है या कान बहरे जिन लोगों को होते हैं उन लोगों के अंदर भी जो खुश्क खांसी उनको आने का मसला बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अब चलते हैं इसके इलाज की तरफ। तो इसके इलाज में मैं आपको होम्योपैथिक का जो मेडिसिन का कम्बिनेशन बताने लगा हूँ। ये हर किस्म की खुश्क खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन है। जिन लोगों को खांसी उनका पीछा नहीं छोड़ती या बहुत ज़्यादा उनको खांसी आती है या उनको ठंडी हवा से या लेटते वक्त या बोलते वक्त उनको खांसी के ये दौरे शुरू हो जाते हैं खुश्क खांसी के, तो उनके लिए ये बहुत ही अच्छा कम्बिनेशन है। तो इसमें जो पहली मेडिसिन है वो है बेलाडोना। बेलाडोना ये आपने 30 पोटेंसी के अंदर लेनी है। तो इसके साथ जो दूसरी मेडिसिन आपने लेनी है वो है एकोनाइट। एकोनाइट ये भी आपने 30 पोटेंसी के अंदर लेनी है। और जो तीसरी मेडिसिन है वो है रियूमैक्स। रियूमैक्स ये भी 30 पोटेंसी के अंदर लेनी है। इन तीनों मेडिसिन के 3-3 कतरे आधा घूंट पानी के अंदर डाल के आपने दिन में 3 से 4 दफ़ा इसको इस्तेमाल करना है। या जब भी खांसी का दौरा पड़े उसके बाद आपने 10-10 मिनट के वक्फे से इन तीनों की जो है इसी तरह खुराक लेनी है। तो आप मेडिसिन का इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ताला आपके अंदर जो खुश्क खांसी का जो मसला है बहुत ज़्यादा बिगड़ चुका है इससे बिल्कुल ठीक हो जाएगा और गले के जो टॉन्सिल्स हैं या गदूद हैं वो भी इससे ठीक हो जाएंगे।